गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुचे ओडिशा चॉइस को। आज होचे मे मास 25 तारिख शनिवार। चलंतु खबर उपरे नजर पकेबा पूर्व समस्ते को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखा सहित समस्ते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुवा ऑल बेल आइकन दबाइबा भूलिबे नहीं। यह सहित आपण मानकर केउं जिला निश्चय भाव कमेंट करेंगे। चलंतु खबर उपरे नजर पकेबा। लेट्स स्टार्ट। अपडेट होचे आज निर्वाचन बूथ अभिमुख्य पोलिंग अधिकारी किछि कर्मचारी पहुंची सारी आउ किछि लक्ष्य स्थल अभिमुखे। तेबे राज्यर तृतीय पर्याय मतदान पर 6 लोकसभा संबलपुर भुवनेश्वर कटक केन्दुझर ढेंकानाल और पुरी भली तेबे हाई प्रोफाइल आसन रे भोट पड़िबा को जाउचे। तेबे यह अधीन रे थिबा समस्त 42 विधानसभा पाई मतदान पाई मध्य प्रस्तुति सरीचे। आज भोट पड़ुचे। परवर्ती अपडेट होचे राज्य बीजेपी को जवाब देबे मुख्यमंत्री कहिले मु सुस्थ अच्छे मासे हेब राज्यव्यापी प्रचार करुचे मु संपूर्ण रूपे सुस्थ अच्छे और साधारण निर्वाचन पाई प्रचार करुचे। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी रो राज्य तेबे शाखा को मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक एभली जवाब देइछन्ते। जातीय गणमाध्यम संस्था को प्रतिक्रिया देवा सहित से कहिछन्ते जे बीजेपी मिछ कहिबार सबु सीमा टपी जाइछे मु एबे संपूर्ण भावे सुस्थ अच्छे और मासे हेला प्रचार करुचे नवीन कहिछन्ते। परवर्ती अपडेट होचे आज ओडिशा आसिबे केंद्र मंत्री स्मृति ईरानी। राज्यर 3टी स्थान रे निर्वाचनी सभारे जोग देबे। तेबे कुजंग आलियो रेमुणारे 3टी जनसभा करिबे। पारादीपीर कुजंग ठारे प्रथम सभारे जोग देबे सुमति। यह पर आसिबे केन्द्रापड़ा लोकसभा क्षेत्रर आली सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होचे गूगल पे आनिला नुआ फ्यूचर अकाउंट रो टंका को 9 कोटी पेमेंट करि परिबे यूजर्स। जानतु केमिति गूगल पे व्यवहार करती कि जदि आपण गूगल पे व्यवहारकारी तेबे आपण आसी अच्छे एक गुरुत्वपूर्ण खबर। एणिकी आपण अकाउंट रो टंका न काटी गूगल पे पेमेंट करि परिबो यूजर्स को पई। एमिति किछि नुआ फ्यूचर आनिछि गूगल पे। तेबे यही फ्यूचर ना रखा जाइछे जेउथरे यूजर्स निज बैंक अकाउंट रो टंका न काटी गूगल पे रो पेमेंट करि परिबे। तेबे गूगल पे तरफ मिलिथिबा सूचना मुताबक यूजर्स प्रथमे गूगल पे पेमेंट करि परिबे। यहा पर से टंका दे परिबो अर्थात क्रेडिट कार्ड भली यार व्यवहार करि परिबे। एबे एथिपई ग्राहकों को तेबे इंस्टॉलमेंट ऑप्शन को क्लिक करबा पे पड़िबो। एथिरा आपण पेमेंट करुथिबा टंका को तेबे इंस्टॉलमेंट आकार रे दे परिबे जहाँकि ग्राहकों को पई एक भल ऑप्शन बोली कहा जाउ अछि। कम इंटरेस्ट रे आपण को अधिक टंका मिली परिबो एठी। परवर्ती अपडेट होचे केंद्रीय बंगोपसागर रे बल गोटाउछि अवपात। आज सकाळ सुधा अधिक घूर्णीभूत होई बात्या रे हेबो परिणत। ओडिसा रे नाही प्रभाव। संभाव्य भीषण बात्यार प्रभाव ओडिशा रे सीधासलख पड़िबो नाही बोली आकलन करिছে आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। किंतु यार प्रभाव रही पारे। तेबे समस्त 4टी जाक बंदर को 1 नंबर विपद संकेत दिया जाइছে। केंद्रीय बंगोपसागर रे बल गोटाउछि अवपात। यह वर्तमान उत्तर पूर्व दिगरे गति करुছে। तेबे आज सकाळे बात्यार रूप नेबा पर उत्तर दिगरे गति करिबा आरंभ करिबो। 25 संध्यारे भीषण बात्यारे परिणत हेबो। सही समान भाबरे उत्तर दिगरे गति करी बांग्लादेश संलग्न पश्चिम बंगर सागर द्वीप एवं खोपुरारे मध्य 26 मध्यरात्रि रे भीषण बात्या होई उपकूल अतिक्रम करिबा ने सूचना दैछन्ति आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशक मनोरमा महांती। ओडिशा उपकूल रे 25 तारिख रु तेबे 40 रु 50 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबो। झटका पवन 60 किलोमीटर रहिबो। तेबे 26 तारिख सकाळ पवन बेग बढ़ी 60 रु 70 और झटका पवन 80 किलोमीटर प्रति घंटा रही पारे। सेहीपरि 25 तारिख रे बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा रे प्रबल वर्षा हेबो। 26 तारिख रे भद्रक बालेश्वर रे अति प्रबल वर्षा सहित मयूरभंज केन्द्रापड़ा रे प्रबल वर्षा सहित उत्तर ओडिशार किछि अंचल रे वर्षा हेबो सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होचे मैट्रिक परीक्षा फल बाहरिबा को नै आसला एक बड़ अपडेट। बोर्ड कार्यालय पक्षर जारी है टोल फ्री नंबर
कौनसी समस्या थिले करि परिबे जोगाजोग। तेबे आसंता 26 तारिख सकाळ 10:30 तेबे प्रकाश पाइब चलित वर्षर मैट्रिक रिजल्ट। हाईस्कूल सर्टिफिकेट माध्यम और राज्य मुक्त विद्यालय परीक्षांकर फल प्रकाश पाइब। प्रथम थर पर व्हाट्सएप नंबर रे डिजिटल सर्टिफिकेट उपलब्ध करिछि बोर्ड। सकाळ 9:30 रे बोर्ड रिजल्ट कमिटी बसिबा पर फल प्रकाश पाइब। माध्यमिक शिक्षा परिषदर वेबसाइट www.bsoodisha.ac.in रे देखिपारे। तेबे सकाळ 11:30 परठारु रिजल्ट उपलब्ध हेबो। एही वेबसाइट रे निजर मोबाइल नंबर रो मेसेज दे मध्य रिजल्ट जानि परिबे छात्र छात्री। तेबे OR 10 स्पेस निजर रोल नंबर टाइप करी तेबे नंबर टी होची 56767550 को मेसेज कले आपण माने रिजल्ट जानि परिबे। स्कूल प्रधान शिक्षक माने अपराह्न 12:30 रो स्कूलर तेबे यूजर आईडी और पासवर्ड व्यवहार करी टैबुलेशन रिजल्ट मध्य जानि परिबे। प्रथम थर पर रिजल्ट बाहरिबा दिन डिजिटल सर्टिफिकेट पाई परिबे परीक्षार्थी। एथिपाई ऑनलाइन रे बोर्ड वेबसाइट और व्हाट्सएप माध्यम रे डिजिटल सर्टिफिकेट पाई परिबे। तेबे अपराह्न 4टा परठारु डिजिटल सर्टिफिकेट मिली पारिबो। निजर व्हाट्सएप रे प्रथमे 7710058192 नंबर को सेव करंतु। पर उक्त नंबर रो तेबे BSI टाइप करंतु एवं परवर्ती समय रे आसुथिबा वार्ता को अनुकरण करी तेबे डिजिटल सर्टिफिकेट पाई परिबे आपण माने एही नंबर रे। तेबे प्रथमे जानि रखंतु सर्टिफिकेट पाइबा पे आउ थरे कहि रखुचे 7710058192 नंबर को प्रथमे सेव करिवे। तापरे आपण माने BSI टाइप करिबा पे पड़िबो। तापरे किछि ऑप्शन मध्य आसीबो ओडिया रे ताकू देखि आपण माने चॉइस कला परे सर्टिफिकेट मिलिबो। एही परि भाबे सही परि रीचेकिंग पई बोर्ड व्यवस्था मध्य करिचे। मे 29 रु जून 12 तारिख मध्य रे रीचेकिंग पई मध्य आवेदन करि परिबे। तेबे एथिपाई 2टी नंबर बोर्ड कार्यालय पक्षर जारी करा जायछि। प्रथम नंबर टी होछि 8763446292 एवं अन्य नंबर टी होछि 9437228187 को कॉल करी तथ्य पाई परिबे। एथिपाई बोर्ड पक्षर तेबे काउंसिलर को नियुक्ति करा जायछि। सकाळ 10टार अपराह्न 5टा मध्यरे उक्त नंबर सहित जोगाजोग करि परिबे बोली बोर्ड पक्षर कुहा जाय अछि। परवर्ती अपडेट होछि ESIC रे पूर्ण हेबो अनेक पद। दरमा 2 लाख। भारत सरकारक अधीन रे थिबा ESIC एक अग्रणी संस्था। एथिरे चाकरी करिबाको अनेक प्रार्थी इच्छा करिथांती। आपण जदि एही संस्था रे चाकरी करने को चाहती तेबे आपणक पई खुशी खबर। ESIC रे एने एक नियुक्ति विज्ञापन प्रकाश पाइছে। एही नियुक्ति माध्यम रे ESIC रे तेबे प्रोफेसर सुपरवाइजर और सुपर स्पेशलिस्ट सीनियर रेसिडेंट पदवी पूर्ण करा जीव सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होछि जून 1 तारिख रु बदलिब एही सबु नियम। जानन्तु आपणक पकेट उपरे पड़िब फुल प्रभाव। तेबे आसंता मासरु LPG सिलिंडर मूल्य बैंक छुट्टी आधार कार्ड अपडेट भली अनेक परिवर्तन हेबा पे जाउछि। तेबे आसंतु जानिबा प्रथमे आधार कार्ड अपडेट 1 रे। तेबे आधार कार्ड अपडेट को नै किछि बड़ परिवर्तन हेउछि। UIDAI वर्तमान मागणा आधार अपडेट पई जून 14 को बढ़ाई। तेबे अवश्य ऑफलाइन अपडेट पे अर्थात आधार केंद्र को जीवा पई अपडेट को पिछा 50 टंका देबा पई पड़िबो। सेहीपरि LPG सिलिंडर मे मासरे एही कंपनी गुड़िक व्यावसायिक सिलिंडर मूल्य कम करिसंती एवं घरे सिलिंडर एवं कमर्शियल सिलिंडर मूल्य जून 1 रे अपडेट हेबाकू जाउअछि। नंबर 3 रे जून रे बैंक छुट्टी 10 दिन रहिबो। जदि आपणकर बैंक सहित काम रही जाइछि तेबे तुरंत सारी दियंतु। सेहीपरि नंबर 4 रे ट्रैफिक नियम रे परिवर्तन हेबो। जून मासर ट्रैफिक नियम रे बड़ परिवर्तन हेबाकू जाउछि।
तेबे जून ठारो नुआ ड्राइविंग लाइसेंस नियम तैयारी होइछे। नुआ नियम अनुसार जदि जड़े व्यक्ति बहुत बेगरे गाड़ी चलाती तेबे तांको 1000 रु 2000 टंका पर्यंत जोरिमाना देबापई पड़िबो। तेबे गाड़ी चेकिंग हेबो। जानी रखंतु 1 तारिख ठारू यह सहित बिना लाइसेंस रे गाड़ी चलेबा पई मध्य 500 टंका जोरिमाना देबापई पड़िबो। जदि के हेलमेट किंबा सीट बेल्ट बांधी नथिबे तांको 100 टंका जोरिमाना देबापई पड़िबो 1 तारिख ठारू हेउची। सेहीपरि आमाजोन रिवार्ड पॉइंट जून रे क्रेडिट कार्ड सहित जड़ित नियम मध्य परिवर्तन हे। परिस्थिति जदि आपणकर आमाजोन पे ICICI सहित क्रेडिट बैंक क्रेडिट कार्ड अच्छी तेबे जून सहित यह सहित जड़ित नियम परिवर्तन होउचे। परवर्ती अपडेट होउचे राशन कार्ड रे मिलिबो 5000 टंका। जदि आपणक पाखरे राशन कार्ड टी अच्छे एबे 5000 टंका मिलिबो। तेबे सरकार यही टंका देबे। एथिपाई विभिन्न योजना कार्यकारी करा जाउथिया बेले राशन कार्ड को नहीं आसी अछि एक बड़ अपडेट। गरीब लोक मानकर कार्ड रे मिलिबो 5000 टंका। तेबे निकटरे विभिन्न राज्य सरकार राशन कार्ड रे सहायता टंका बांटी थिबा बेले केंद्रर मोदी सरकार मध्य आउ 5 वर्ष लागे मागणा राशन देवा लगी घोषणा करि सारिछन्ते। किंतु इतिमध्यरे एबे विभिन्न राज्य सरकार एबे राशन कार्ड रे पैकेज घोषणा करुछन्ती। एबे बीजेपी शासित राज्य मानकर राशन कार्ड रे टंका मध्य मिलुअछे। सेहीपरि कांग्रेस शासित राज्य मानकर महिला को 2000 टंका मिलुचे। छत्तीसगढ़ रे राशन कार्ड रे 5000 टंका देवा लगी प्रतिश्रुति मिलथिया बेले आगुको आहुरी यही टंका अधिक मिलिबो बोली सूचना रहुचे। यह सहित ओडिशा रे मध्य नवीन सरकार राशन कार्ड रे 1000 टंका लेखा बांटी छंती। किंतु एथर बीजेपी सरकार आसिले महिला मानको 2000 टंका देवा लगी मध्य घोषणा करिचे। जहा फल रे राशन कार्ड रो मुरबी लोकन को यही टंका मिलिबा। आगु को यही टंका बढ़ी 5000 टंका हेबा लगी चर्चा हेउ अछि। परवर्ती अपडेट होचे समस्त को मिलिबो 2000 टंका। कालिया योजना रे टंका मिलिबो 2000 टंका। तेबे सूचना रहुछि कि कालिया योजना टंका जून मास 15 तारिख पर मिलिबो। तेबे यारी भितर सबु चाषी भाई माननकु इ-KYC करिबा पई कुहा जाई अछि। बस एही थला इंफॉर्मेशन। वीडियो टी शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।